Shall we start? New life, new beginning. हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, कैसे आप लोग। वेलकम टू माय चैनल मुजाहिद ब्लॉग्स। दोस्तों व्यू देखो, अभी एक न्यू टूर पे हम निकले हैं। न्यू नहीं है मेरे लिए तो, ओल्ड ही है। अभी जा रहा हूँ बैंगलोर अपने सिस्टर के पास, मतलब उसको लाने। ऐसे कुछ दिन छुट्टी थी तो उसको लेकर आना है घर पे, तो निकल पड़े व्यू ट्रेन में। फिलहाल एसी बुक की है तो बहुत ठंडी है, देख सकते हो। अभी फिलहाल पहले तो मैं ये देख लो, फैसिलिटीज फिलहाल बहुत है। पहले तो कोविड की वजह से मतलब ना तकिया था ना ब्लैंकेट थे, कुछ भी नहीं था। और अभी फ़िलहाल आप देख रहे हो थैले भर भर के ब्लैंकेट्स है, तकिए है, तो कोविड चला गया है। फैसिलिटीज फुल है, अंदर सर्दी हो रही है फुल। अभी हम स्टेशन पे ही, अभी जस्ट ट्रेन आ गई और हम थोड़ी देर से निकलेंगे। मैं जब भी टाइम मिलेगा थोड़ा बहुत आपको मिलूँगा, आपसे बात करूँगा और थोड़े व्यूज़ बताऊँगा, क्योंकि फ़िलहाल मानसून चालू है। तो देखते हैं कहाँ कहाँ मानसून के खूबसूरत सीन्स हमें देखने को मिलेंगे। तो डेफिनेटली मेरा अच्छा लगा है न्यू टी शर्ट। ओके, मिलता हूँ जल्दी। तो दोस्तों हमारी जर्नी तो स्टार्ट हो गई है। आप बैकग्राउंड में देख सकते हो फुल ऑन ट्रेन आ गई, फ्रंट में भी देखना मज़ा आ रही है। ऐसे खूबसूरत ब्यूटीफुल व्यूज़ मैंने लिए। मैं ये देखिए, मैं डाल देता हूँ। बहुत ही खूबसूरत, ऐसा लग रहा है कि पूरा ग्रीनी एरिया है, क्योंकि मानसून का माहौल है, मानसून का मौसम है, तो सब तरफ ग्रीन ही दिख रहा है। बहुत पहाड़ तो ऐसे लग रहा है जैसा कोई हिमालय। बहुत खूबसूरत पहाड़ लग रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, मज़ा आने वाला है ब्लॉग में। अभी तो स्टार्ट है, चलो मिलता हूँ थोड़ी देर में।
बारिश का मौसम। गरज देख रहे हो, गरज गरज रहा है जोरदार।